तो ये ऑयल चेन जो रिमाइंडर है वो ऑफ करने के लिए आपको किसी मैकेनिक के पास जाने की ज़रूरत नहीं। मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ, वो आप घर पर ही इसे बंद कर सकते हैं। सबसे पहले चाबी ऑन करो और ये बटन दबा के रखो। तो देखा दोस्तों, हो गया।